बच्चों, आज इस गतिविधि में हम लोग सीखेंगे कि जब हम छींकते हैं तो हम लोगों को छींकते टाइम अपने हाथ में रुमाल जरूर ले लेना चाहिए। ठीक है? सारे सब बच्चे तैयार हो? वेरी गुड। मेरी बिल्ली काली पीली, मेरी बिल्ली काली पीली, मेरी बिल्ली काली पीली, मेरी बिल्ली काली पीली, पानी में वो हो गई गीली, पानी में वो हो गई गीली, मेरी बिल्ली काली पीली, मेरी बिल्ली काली पीली, पानी में वो हो गई गीली, पानी में वो हो गई गीली, अच्छी अच्छी लगी छींकने, अच्छी अच्छी लगी छींकने, अच्छी अच्छी लगी छींकने, अच्छी अच्छी लगी छींकने, मैं बोला कुछ तो सीख, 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 बिना रुमाल कभी ना छींक, बिना रुमाल कभी ना छींक, बिना रुमाल कभी ना छींक, बिना रुमाल कभी ना छींक। वेरी गुड।